पूरे इंडिया में मॉनसून चल रहा है और अगर आप एक अच्छा वॉशर ड्रायर इस समय लेना चाहते हैं और कंफ्यूज हैं कि कौन से ब्रांड का वॉशर ड्रायर बेस्ट होगा आपके घर के लिए, देन डोंट वरी, यही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं क्योंकि मैंने हर ब्रांड के वॉशर ड्रायर को देखा है, चेक किया है, टेस्ट किया है और कुछ को यूज करने के बाद मैं आपको यह कंपैरिजन दिखा पा रहा हूं। हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल VM1। मेरा नाम है विनीत और आज मैं आपको बताऊंगा इंडिया के 2022 के बेस्ट वॉशर ड्रायर्स जो आप खरीद सकते हैं इस समय। दोस्तों पहले ही बता दूं कि मैं इस वीडियो के अंदर आपको सिर्फ वॉशर ड्रायर्स के बारे में बताने वाला हूं, लेकिन अगर आप फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन लेना चाहते हैं विदाउट ड्रायर तो आपको मेरा ये वाला वीडियो देखना चाहिए जो मैंने कुछ ही दिन पहले बनाया था और उस कंपैरिजन को देख के आप एक अच्छी वॉशिंग मशीन, फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन खरीद पाएंगे। लेकिन इस वीडियो में हम सिर्फ वॉशर ड्रायर्स के बारे में बात करेंगे, लेकिन बात करने से पहले आपको मैं कुछ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताता हूं जो आपको हमेशा दिमाग में रखने हैं एक वॉशर ड्रायर खरीदने से पहले। जल्दी से सुनिए उन पॉइंट्स को। किसी भी फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन और एक वॉशर ड्रायर के अंदर एक बेसिक डिफरेंस होता है कि वॉशर ड्रायर के अंदर एक हीटिंग एलिमेंट लगा होता है, वो बाहर से हवा को लेता है, हीटिंग एलिमेंट की मदद से उसे गर्म करता है, आपकी धुली हुई लॉन्ड्री के अंदर बचे हुए मॉइस्चर को उस गर्म हवा की मदद से सुखाता है और आपको कपड़े धोने के बाद एक बिल्कुल सूखी हुई लॉन्ड्री मिलती है। एंड दैट इज द बेस्ट पार्ट ऑफ एनी वॉशर ड्रायर। लेकिन मेन पॉइंट ये है कि आपको कितने साइज का वॉशर ड्रायर लेना है। देखिए, अगर आपकी फैमिली 4 और 5 मेंबर्स या उससे ज्यादा की है तो 8 kg के वॉशर ड्रायर को मत लीजिए, क्योंकि 8 kg वॉशिंग के साथ आपको 5 kg की ड्राइंग कैपेबिलिटीज उस वॉशर ड्रायर में मिलेगी। आप अगर 9 kg का वॉशर ड्रायर लेंगे तो आपको 6 kg की मोस्ट लाइकली ड्राइंग कैपेबिलिटी उस वॉशर ड्रायर के अंदर देखने को मिलेगी। एंड आई टोटली रेकमेंड दैट साइज। इसके आगे आपको सारे वो साइजेस बताऊंगा, सारी वो मशीन्स भी बताऊंगा, देखते रहिए। कोई भी ब्रांड अपने वॉशर ड्रायर मॉडल की पावर कंजम्पशन को कभी भी कहीं भी मेंशन नहीं करता और उसका कारण सिंपल है, क्योंकि आपका वॉशिंग और ड्राइंग का तरीका ब्रांड के अपने वॉशिंग और ड्राइंग के तरीके से डिफरेंट हो सकता है और दोनों के तरीके के अंदर बहुत ज्यादा कॉन्ट्रडिक्शन हो सकती है पावर कंजम्पशन में। That is why no brand mentions it, but मैं आपको एवरेज में बता सकता हूं किसी भी ब्रांड के कोई भी वॉशर ड्रायर मॉडल को लीजिए, लेट्स से 9+6 के वॉशर ड्रायर को, तो वो अप्रोक्सीमेटली 1.2 किलोवाट आवर पावर यूज करेगा इन वन वॉश साइकिल, यानी इन वन वॉश प्रोग्राम इट विल यूज 1.2 यूनिट्स ऑफ पावर एंड दैट इज कंप्लीटली फाइन। आप एक वॉशर ड्रायर लेंगे तो आपको इंस्टॉलेशन किट के अंदर क्लैंप्स, बोल्ट्स, इनलेट और आउटलेट पाइप ये सभी उसके साथ देखने को मिलेंगे, लेकिन आपको उसका रेगुलेटर और मशीन का स्टैंड अलग से लेना पड़ेगा। इट इज नॉट मैंडेटरी कि आपको इंस्टॉलेशन टीम से ही वो खरीदना हो, आप कहीं से भी उसे खरीद सकते हैं और आपकी मशीन की वारंटी बिल्कुल भी वॉइड नहीं होगी। तो फालतू की मार्केटिंग के झांसे में मत आएं, आपका जहां से मन करता है वहां से बाकी एक्सेसरीज को खरीदें। और जब खरीदें तो यह भी याद रखिएगा कि अगर आपके घर में हार्ड वाटर आता है तो आपको अपने वॉशर ड्रायर के अंदर हार्ड वाटर नहीं सॉफ्ट वाटर भेजना है। और उसका एक बड़ा सिंपल तरीका है, आपको अपने वॉशर ड्रायर के साथ कनेक्टेड टैप के ऊपर एक वाटर सॉफ्टनर लगाना है। वो बहुत छोटी सी अटैचमेंट होती है और उसे आप अप्रोक्सीमेटली 1500 रुपीज का खरीद सकते हैं। मैंने एक अच्छे वाटर सॉफ्टनर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है और VM1 वॉशिंग मशीन लिस्ट के अंदर भी दिया है, उसे जरूर चेक करिएगा। एक और पॉइंट याद रखिएगा, अगर आपके घर में वाकई हार्ड वाटर आता है तो कि आपको अपने वॉशर ड्रायर की डीस्केलिंग एवरी 3 मंथ्स करते रहनी पड़ेगी। डीस्केलिंग एक बहुत छोटा सा प्रोसेस है जिससे आप अपने वॉशर ड्रायर के अंदर के ड्रम को वापस नया जैसे कर लेंगे और उस पर जंग लगने का खतरा बिल्कुल खत्म हो जाएगा। अगर आपके घर में नॉर्मल वाटर आता है, हार्ड वाटर नहीं, कांग्रेचुलेशंस, आपको यह प्रोसेस 6 महीने में एक बार करना ही पड़ेगा। एक अच्छे डीस्केलर का भी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है आपकी कन्वीनियंस के लिए। एक और चीज आपको जाननी है वॉशर ड्रायर यूज करने से पहले कि अगर आपके घर के अंदर वाटर प्रेशर प्रॉपर नहीं है देन यू वोंट बी एबल टू यूज अ वॉशर ड्रायर प्रॉपरली, क्योंकि उसके अंदर आपको रेगुलर वाटर सप्लाई चाहिए और वो भी अच्छे प्रेशर के साथ। आपके घर में अगर प्रेशर कम है पानी का तो आपको एक छोटा सा प्रेशर पंप लगाना पड़ेगा। 0.5 HP का प्रेशर पंप इज इनफ फॉर यू और आप उसे कहीं से भी खरीद सकते हैं, आपको किसी भी इंस्टॉलेशन टीम से उसे खरीदने की जरूरत नहीं है। अब आते हैं मार्केटिंग गिमिक्स पे। आप किसी भी ब्रांड की वॉशिंग मशीन या वॉशर ड्रायर लें, वो आपको बहुत बड़े बड़े प्रोमिसेस करेंगे, 15 वॉश प्रोग्राम्स, 20 वॉश प्रोग्राम्स, 50 वॉश प्रोग्राम्स। इन अ प्रैक्टिकल डे टू डे लाइफ आप 2 या 3 वॉश प्रोग्राम से ऊपर कभी भी यूज नहीं करेंगे और बाकी सभी वॉश प्रोग्राम्स एक्चुअली में आपके लिए यूजलेस हो जाएंगे। उन वॉच प्रोग्राम्स के नंबर पे ना जाएं, आपको एक्चुअल फीचर्स देखने हैं कि वॉशिंग मशीन या वॉशर ड्रायर के अंदर कौन से यूजफुल हैं और उन्हें चेक करने के बाद आप
आपको कौन सी सूटेबल वॉशिंग मशीन है उसे खरीदना है। इस वीडियो को बिना स्किप करे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको ये सारी बातें समझ में आ जाएंगी। अब कोई भी वॉशर ड्रायर ले लें, आपको कम से कम 10 साल की मोटर पे वारंटी देखने को मिलेगी एंड दैट्स अ वेरी गुड वारंटी पैकेज। लेकिन क्या आप जानते हैं कि सारे ब्रांड एक बार मशीन सेल करने के बाद वारंटी को एक थर्ड पार्टी को हैंड ओवर कर देते हैं और वो उसे हैंडल और मैनेज करते हैं। इसीलिए मैं रेकमेंड करता हूं कि कभी भी वॉशिंग मशीन खरीदें तो एक एक्सटेंडेड वारंटी पैकेज उसके साथ में हमेशा लें, ताकि आप अपनी मशीन को पहले दिन से पूरी तरीके से प्रोटेक्ट करके चलें। मैं अपनी तरफ से आपको गो वारंटी की एक्सटेंडेड वारंटी प्लान्स रेकमेंड करता हूं, जिसका मैं आपको कभी भी अफिलिएट लिंक नहीं देता, ताकि आपको उस पर बेस्ट प्राइस मिले। गो एंड चेक दैट आउट। इस चैनल पे ना तो आपको कभी स्पॉन्सर्ड कंटेंट देखने को मिलेगा, ना ही किसी ब्रांड की बहुत ज्यादा तारीफ और किसी की बहुत ज्यादा बुराई देखने को मिलेगी, क्योंकि हम किसी भी ब्रांड से इन्फ्लुएंस होके आपको किसी भी टाइप का कंटेंट नहीं दिखाते। हम काम करते हैं आपके लिए और हमारा वर्किंग मॉडल और फाइनेंशियल मॉडल भी बिल्कुल डिफरेंट है। जब आप हमारे दिए गए अफिलिएट लिंक से कुछ भी परचेज करते हैं तो आपके लिए प्राइस सेम रहता है, चाहे आप Amazon से खरीदें चाहे फ्लिपकार्ट से। 1 रुपए का भी डिफरेंस नहीं आता, लेकिन हमारी फाइनेंशियल बहुत ज्यादा मदद हो जाती है। थोड़ी अफिलिएट कमीशन इकट्ठी करके हम प्रोडक्ट्स को खरीदते हैं, उन्हें टेस्ट करते हैं, उन्हें चेक करते हैं, टीम हायर करते हैं और ऐसी रिसर्च करने के बाद आपको ऐसा कंटेंट दिखाते हैं। अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहें तो प्लीज इस वीडियो को पूरा देखने के बाद हमारे लिंक से परचेज को पूरा करिएगा, चाहे आज, चाहे कल, चाहे कभी भी। और VM1 वॉशिंग मशीन लिस्ट को जरूर अपने पास डाउनलोड करके रखिए। जिस टाइम परचेज करें तो उस लिस्ट से लिंक को यूज करके ही परचेज को पूरा करें। बेस्ट वॉशिंग मशीन या फिर वॉशर ड्रायर इन इंडिया 2022 की मेरी लिस्ट में नंबर 5 पे आता है वोल्टास बेको का 8 kg मॉडल, जिसके अंदर आपको 5 kg की कैपेसिटी मिलेगी ड्राइंग की और इसके अंदर आपको 1400 RPM की मोटर भी देखने को मिलेगी। ये वॉशिंग मशीन प्रो स्मार्ट इन्वर्टर मोटर के साथ आती है और इसमें आपको 16 वॉश प्रोग्राम्स देखने को मिलेंगे। इस मशीन में आपको स्टेनलेस स्टील ड्रम लगा हुआ मिलेगा और इसके अंदर आपको जेंटल वेव ड्रम टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी। अब इसका सिंपल शब्दों में मतलब यह है कि पानी इस ड्रम के अंदर वाटर वेव की तरह मूव करेगा, ताकि कपड़ों की बहुत अच्छे से धुलाई हो सके और लॉन्ड्री बहुत अच्छे से क्लीन हो सके। इस मशीन में बेको ने साइलेंट टेक्नोलॉजी का यूज किया है। ये साइलेंट टेक्नोलॉजी और कुछ नहीं बल्कि आप साइड पैनल्स पे अगर ध्यान से देखेंगे तो एस शेप का टेक्नोलॉजी यानी डिजाइन यूज करा गया है, जिसकी वजह से ये बहुत ज्यादा वाइब्रेट नहीं करेगी और आवाज भी थोड़ी कम करेगी एंड दैट इज अ वेरी गुड थिंग। इसके अलावा आपको इसके अंदर ओवरफ्लो सेफ्टी भी देखने को मिलेगी और अनबैलेंस्ड लोड कंट्रोल भी देखने को मिलेगा। अब ये ओवरफ्लो सेफ्टी इज अ वेरी नॉर्मल फीचर जो आपको किसी भी फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन या वॉशर ड्रायर के अंदर देखने को मिलेगा। सो इट्स नॉट अ वेरी इंप्रेसिव फीचर, लेकिन जो अनबैलेंस्ड लोड कंट्रोल फीचर है दैट इज अ वंडरफुल थिंग। अगर बाई चांस वॉशर ड्रायर के अंदर एक ही तरफ सारे कपड़े हो गए ड्रम में, then this technology will help distribute the laundry evenly in the drum और ये बहुत शानदार टेक्नोलॉजी होती है। इस वॉशर ड्रायर के अंदर आपको 53 डेसिबल्स के नॉइज लेवल्स मिलेंगे while washing and 73 डेसिबल्स के while spinning। ये मशीन 75 लीटर्स ऑफ वाटर यूज करेगी पर वॉश साइकिल इन एन एवरेज और ये वे करती है 70 kgs। वोल्टास बेको आपको देता है 3 years की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी एंड 12 years वारंटी ऑन दी मोटर एंड दिस वारंटी पैकेज इज अमेजिंग। आप इस वॉशिंग मशीन या फिर वॉशर ड्रायर को इस समय खरीद पाएंगे 60 से 61,000 रुपीज के आसपास का। एंड नाउ लेट्स टॉक अबाउट प्रोज एंड कॉन्स, बिकॉज आप ये खुद डिसाइड करेंगे कि आपके लिए ये वॉशिंग मशीन या वॉशर ड्रायर बेस्ट है या नहीं। मेरे हिसाब से इस वॉशर ड्रायर की बिल्ड क्वालिटी इज अमेजिंग। आपको अच्छे फीचर्स मिलते हैं, कोई नॉनसेंस फीचर इसके अंदर ऐड नहीं करा गया है, कोई मार्केटिंग गिमिक्स नहीं है, एवरीथिंग इज गुड, वारंटी इज फैंटास्टिक। बट You have to understand कि वोल्टास बेको के वॉशर ड्रायर की अवेलेबिलिटी itself is a question mark। आपको सर्विस के अंदर मेरे हिसाब से बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आ सकती है, स्पेशली इन दी स्पेयर पार्ट सपोर्ट, क्योंकि वोल्टास इज नॉट वेरी मच इंटरेस्टेड इन प्रमोटिंग बेको वेरी एग्रेसिवली। आपको बहुत ज्यादा दुकानों पे ये मशीन नहीं दिखेगी, ऑनलाइन भी नहीं दिखेगी, एंड दैट इज व्हाई आई वुड से दैट गिव इट अ स्किप। एंड आपको ये एक्सपेरिमेंट अपने साथ ही क्यों करना है, अपने ही पैसों के साथ क्यों करना है? देयर आर सेवरल अदर वॉशिंग मशीन्स दैट यू कैन बाय, वॉशर ड्रायर्स दैट यू कैन बाय इन इंडिया। चेक आउट द अदर ऑप्शंस।
बेस्ट वॉशिंग मशीन या फिर वॉशर ड्रायर की मेरी लिस्ट में नंबर 4 पे आती है LG की 9 kg वॉशिंग एंड 5 kg ड्राइंग वॉशिंग मशीन, जिसके अंदर आपको 1400 RPM की मोटर देखने को मिलती है। LG की इस वॉशिंग मशीन के अंदर आपको स्मार्ट इन्वर्टर AI डायरेक्ट ड्राइव मोटर देखने को मिलेगी। दोस्तों, डायरेक्ट ड्राइव मोटर सिर्फ LG यूज करता है और वो सीधा ड्रम के साथ अटैच्ड होती है। उनके हिसाब से इसमें आवाज कम होती है और पावर कंजम्पशन भी इससे मशीन की कम होती है, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता। इस मशीन में आपको 14 वॉश प्रोग्राम्स देखने को मिलेंगे और स्टेनलेस स्टील ड्रम देखने को मिलेगा, जो कि एक टर्बो ड्रम कहा गया है LG की तरफ से। और इसमें आपको 6 मोशन डायरेक्ट ड्राइव देखने को मिलेगी। 6 मोशन डायरेक्ट ड्राइव का मतलब ये होता है कि 6 अलग अलग तरीके से पानी ड्रम के अंदर घूमेगा और लॉन्ड्री को एक धोबी पछाड़ देने की कोशिश करेगा, जिससे डर्ट बहुत ज्यादा अच्छे से निकलेगी, और ये तो बहुत अच्छी बात होती ही है। इसके अलावा इसके अंदर AI डायरेक्ट ड्रायर भी देखने को मिलता है। अब ये थोड़ा ज्यादा हो गया, क्योंकि LG कहता है कि 18% ज्यादा सेफली आपके कपड़े ड्राई होंगे। अब अंदर चोरी चकारी का खतरा नहीं है, ये मुझे समझ में आता है, लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ड्राइंग में किस तरह यूज होगी, दैट आई फेल टू अंडरस्टैंड। हाउएवर, यू गेट अ गुड ड्राइंग कैपेबिलिटी इन दिस वॉशिंग मशीन, ये मैं कह सकता हूं। आपको इसके अलावा इस मशीन में स्टीम वॉश देखने को मिलेगी, विच इज अ गुड थिंग। और LG ThinQ वाईफाई ऐप एनेबल्ड ये वॉशिंग मशीन है, ये भी एक बहुत अच्छी बात है। आप इस वॉशिंग मशीन को लेके LG ThinQ ऐप के साथ जब इसे पेयर करेंगे तो आपको सारे वॉश प्रोग्राम, सारी रिकमेंडेशंस, आपकी लॉन्ड्री का एक्चुअल स्टेटस, सब कुछ ऐप के अंदर दिखने लगेगा। और ये बहुत शानदार चीज है, आप कहीं पर भी बैठे हैं अपने कपड़ों को धोना ऑन या फिर ऑफ कर सकते हैं। दैट्स अ वंडरफुल फीचर टू हैव। इसके अलावा आपको ऐड लॉन्ड्री फीचर भी इसके अंदर देखने को मिलेगा, यानी आप इस वॉशर ड्रायर के अंदर कपड़े डालने के बाद 2-4 मिनट 5 मिनट तक और थोड़े से कपड़े डाल सकते हैं अगर आप भूल गए तो। एंड ये सभी मशीन्स में होता है। एक और फीचर जो सभी मशीन्स में आपको देखने को मिलेगा वो है ऑटो टब क्लीन। लेकिन एक अच्छा फीचर इस मशीन में है, वो है स्मार्ट डायग्नोसिस। जो ऐप मैंने आपको बताई उसे यूज करने के बाद आपको यह भी पता चलेगा कि अगर मशीन में कोई प्रॉब्लम आई है तो उसके अंदर एक एरर कोड आएगा, जिसकी मदद से आप उसे पढ़ के समझ सकते हैं कि कौन सी प्रॉब्लम है। टेक्नीशियन को कॉल कर सकते हैं और अपने वॉशर ड्रायर को जल्दी से ठीक करा सकते हैं। इट्स अ कन्वीनियंट फीचर इन दिस डे एंड एज। LG ने इस वॉशर ड्रायर के नॉइज लेवल्स को डिक्लेयर ही नहीं करा, लेकिन जो उन्होंने बताया वो है कि 70 लीटर्स ऑफ वाटर ये वॉशर ड्रायर यूज करेगा पर वॉश प्रोग्राम, और ये मशीन वे करती है 60 kgs। LG आपको देता है 2 years के कॉम्प्रिहेंसिव और 10 years की वारंटी ऑन दी मोटर, विच अकॉर्डिंग टू मी इज अ गुड वारंटी पैकेज। और अगर आपको इस वॉशर ड्रायर को इस समय खरीदना है तो आपको पे करने होंगे 61,000 रुपीज के आसपास, विच अकॉर्डिंग टू मी आर स्लाइटली हायर। बट लेट्स टॉक अबाउट प्रोज एंड कॉन्स। सबसे पहले आपको इसके प्रोज बताता हूं। दिस इज अ गुड वॉशिंग मशीन जिसके अंदर आपको कई फीचर्स मिलते हैं। वाईफाई कनेक्टिविटी यानी ऐप कनेक्टिविटी देखने को मिलती है। यू गेट लॉट्स ऑफ वेरी वेरी गुड फीचर्स, बट देयर आर सम कॉन्स। द कॉन्स आर कि ये वॉशिंग मशीन उतनी स्टर्डी नहीं है जितनी कंपटीशन वॉशिंग मशीन्स हैं। यानी आप इसका टोटल ओवरऑल वेट ही देखिए, इट इज 60 kgs ओनली। मेरे हिसाब से दिस इज नॉट द स्टर्डीएस्ट washing machine that you can get in the market. The second point is this is slightly expensive according to me. मेरे हिसाब से ये 56 और 57,000 रुपीस के आसपास या उससे कम होती, then it would have been a wonderful washing machine. But इसके अंदर मेरे हिसाब से एक और प्रॉब्लम है, and that is कि इसके अंदर ड्रायर की कैपेसिटी is only 5 kg. अगर आप कंपटीशन वॉशिंग मशीन लेंगे या वॉशर ड्रायर लेंगे तो आपको 9 kg वॉशिंग और 6 kg ड्राइंग कैपेबिलिटी मिलेगी, लेकिन इसके अंदर सिर्फ 5 kg है। ट्रस्ट मी, 5 किलो बहुत ज्यादा कम कपड़े हो जाते हैं। जब आप 9 किलो लॉन्ड्री डालेंगे तो 5 किलो सिर्फ ड्राई होंगे, तो आपका ड्राइंग प्रोग्राम चलेगा ही नहीं। एंड दैट इज व्हाई आई वुड से गिव दिस वॉशिंग मशीन ऑल्सो अ स्किप एंड ट्राई एंड लुक फॉर सम अदर मॉडल्स, जो मैं आपको इस वीडियो में आगे बताने वाला हूं। बेस्ट वॉशर ड्रायर इन इंडिया 2022 की मेरी लिस्ट में नंबर 3 पे आती है IFB की 8.5 kg वॉशिंग, 6.5 kg ड्राइंग एंड 2.5 kg रिफ्रेश वॉशर ड्रायर मशीन। नाउ दिस इज अ क्लासिक एग्जांपल ऑफ एक्सीलेंट मार्केटिंग। कैसे, इसे मैं आगे बताऊंगा, लेकिन आपको इस वॉशर ड्रायर के अंदर 1400 RPM की मोटर देखने को मिलती है। इस वॉशर ड्रायर के अंदर आपको 3D वॉश टेक्नोलॉजी मिलेगी और 19 वॉश प्रोग्राम्स मिलेंगे। इसके साथ आपको 11 स्टीम वॉश प्रोग्राम्स भी देखने को मिलेंगे।
Now I am going to tell you that this is excellent marketing by IFB. इस वॉशिंग मशीन के अंदर आपको ड्राइंग मिलती है नॉर्मल, जैसे किसी और वॉशर ड्रायर के अंदर मिलती है। जो ये 2.5 kg का रिफ्रेश है, उसे आप ये समझ सकते हैं कि जैसे आप अपने कपड़ों में इजी लगाते हैं, वैसे ही IFB का बना हुआ कोई एक लिक्विड आप अगर इसमें 2.5 किलो लॉन्ड्री के अंदर डालेंगे तो वो बहुत अच्छे से महक के बाहर निकलेंगे। और इस टीम के अंदर भी इन्होंने बहुत सारे स्टीम प्रोग्राम्स भी दे दिए हैं। दोस्तों, आपको इन सब मार्केटिंग गिमिक से बहुत ज्यादा दूर रहना है एंड प्लीज ओनली concentrate on actual features of every washer dryer. That's what I told you in the beginning of this video. IFB के इस वॉशर ड्रायर के अंदर आपको स्टेनलेस स्टील का ड्रम मिलेगा और उसके साथ आपको 9 swirl वॉश देखने को मिलेगी। 9 swirl वॉश का मतलब ये हुआ कि 9 अलग अलग तरीके से पानी ड्रम के अंदर घूमेगा और लॉन्ड्री को धोबी पछाड़ देने की कोशिश करेगा, जिससे डर्ट कपड़ों से निकलेगी और आपको साफ कपड़े देखने को मिलेंगे। एंड दैट्स अ वेरी गुड थिंग। इसके अलावा एक शानदार फीचर इस वॉशिंग मशीन में और है, और वो है एक्वा एनर्जी। मैंने ये पहले भी एक्सप्लेन किया है, लेकिन इस वीडियो में दोबारा करता हूं कि एक्वा एनर्जी इज वन ऑफ द बेस्ट फीचर्स दैट यू कैन गेट इन IFB वॉशिंग मशीन। इसमें डिटर्जेंट और पानी को बहुत प्रेशर से एक साथ इकट्ठा किया जाता है, जिससे वो बहुत अच्छे से मिक्स होके वॉशर ड्रायर के अंदर आते हैं और आपको बहुत अच्छी वॉश दे पाते हैं। एंड दैट इज अ वंडरफुल थिंग इन एनी वॉशिंग मशीन और अ वॉशर ड्रायर। ये मशीन वाईफाई एनेबल्ड है और इसके अंदर आप एलेक्सा और गूगल होम से कनेक्ट करने के बाद इस मशीन को वॉइस कमांड भी दे सकते हैं। एंड दैट्स अ वेरी गुड थिंग। इसमें आपको एक रिफ्रेश एंड ड्राई वॉश का फीचर भी देखने को मिलेगा। इसी को मैंने आपको थोड़ी देर पहले समझाया है और यही है सबसे बड़ी मार्केटिंग गिमिक IFB के इस वॉशर ड्रायर की, क्योंकि एक स्टीम वॉश प्रोग्राम को रिफ्रेश का नाम देके इस मॉडल नंबर के अंदर ही इंक्लूड कर दिया गया है और ऐसा दिखाने की कोशिश करी जा रही है कि ये 8.5 kg/6.5 kg/2.5 kg वॉशिंग मशीन है और ये फीचर आपको किसी और में नहीं मिलता। देन लेट मी टेल यू, आपको हर वॉशर ड्रायर के अंदर स्टीम वॉश के लिए प्रोग्राम्स देखने को मिलेंगे एंड यू कैन चूज एनी वॉशर ड्रायर दैट यू वांट टू। ऑटो टैप क्लीन का फीचर भी अच्छा होता है और इस मशीन में आपको देखने को मिलेगा। लॉन्ड्री ऐड भी फीचर अच्छा है, इस मशीन में आता है। लेकिन एक फीचर जो बहुत शानदार है वो है ऑटो इम्बैलेंस वाइब्रेशन कंट्रोल, और उसके साथ आपको मिलेगा हाई वोल्टेज प्रोटेक्शन। ऑटो इम्बैलेंस वाइब्रेशन कंट्रोल इज अ वंडरफुल फीचर, क्योंकि अगर लॉन्ड्री ड्रम में एक ही तरफ इकट्ठी हो गई तो वाइब्रेशन आएगी मशीन में, विच इज नॉट गुड, और ये मशीन इसे सेंस करके इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर देगी लॉन्ड्री को ड्रम में, जिससे वाइब्रेशन बहुत नॉर्मल रहेगी और आवाज भी कम आएगी। एंड दैट्स अ वंडरफुल थिंग। और इसके साथ साथ जो वोल्टेज की कंट्रोल ये मशीन कर पाती है इज वंडरफुल फीचर फॉर दोज होम्स जहां पे वोल्टेज फ्लक्चुएशन बहुत ज्यादा होती है। इसके अलावा आपको सेल्फ डायग्नोसिस फीचर भी इस वॉशर ड्रायर के अंदर देखने को मिलेगा। 46 डेसिबल्स के नॉइज लेवल्स आपको मिलेंगे व्हाइल वॉशिंग और 63 डेसिबल्स व्हाइल स्पिनिंग। ये वॉशर ड्रायर यूज करेगी 75 लीटर्स ऑफ वाटर पर वॉश साइकिल और ये वे करती है 75 kgs, which is good. IFB आपको देता है 4 years of comprehensive warranty on this washer dryer, 10 years warranty on the motor and 10 years of spare part support of this washer dryer, and that is a wonderful thing. आपको 10 साल तक spare part support की कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है और ये एक बहुत शानदार चीज होती है जो कोई भी ब्रांड पहले से प्रॉमिस करके क्लेम करता है। इस वॉशिंग मशीन या फिर वॉशर ड्रायर को आप खरीदना चाहते हैं तो अप्रोक्सीमेटली 56,500 रुपीज की आपको कॉस्ट करेगी इस समय। इसके लिंक्स आपको दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर चेक करिएगा, लेकिन प्रोज एंड कॉन्स सुनने के बाद। पहले आपको इसके कॉन्स बताता हूं। आई थिंक दिस इज अ वंडरफुल वॉशिंग मशीन, लेकिन इसके अंदर आपको जो ज्यादा वॉश प्रोग्राम, स्पेशली स्टीम वॉश प्रोग्राम्स हैं, दैट इज द मार्केटिंग गिमिक। उसके बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। दूसरा जो मुझे कॉन लगा वो ये है कि IFB की इंस्टॉलेशन टीम अलग अलग टाइप के प्रोडक्ट्स बेचने की आपको कोशिश करेगी, विच आई डोंट थिंक सो इज अ वेरी वेरी गुड थिंग। मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि आप अगर कोई भी प्रोडक्ट इंस्टॉलेशन टीम से नहीं खरीदेंगे तो भी इट्स कंप्लीटली फाइन। आपके वॉशर ड्रायर की वारंटी बिल्कुल वॉइड नहीं होगी और ऐसा नहीं है कि आप कोई और थर्ड पार्टी प्रोडक्ट यूज करेंगे तो ही वॉशर ड्रायर उसे सेंस करके आपके कपड़ों को वॉश करेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। सो बी वेयर ऑफ दैट।
इसके अलावा अब आपको प्रोज बताऊं तो दिस इज अ वन वेरी गुड वॉशर ड्रायर जिसके अंदर आपको बहुत अच्छी बॉडी मिलती है, इट्स वेरी स्टर्डी, अच्छी वॉश क्वालिटी है एंड इट्स having a lot of features. The overall package is fantastic. आपको इस प्राइस के अंदर अगर एक अच्छा वॉशर ड्रायर चाहिए overlooking all the marketing gimmicks, then you can go for it. इसके लिंक्स दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, go and check it out. बेस्ट वॉशर ड्रायर इन इंडिया 2022 की मेरी लिस्ट में नंबर 2 पे आती है सैमसंग 9 kg वॉशिंग एंड 6 kg ड्राइंग वॉशर ड्रायर मशीन और इसके अंदर आपको 1400 आरपीएम की मोटर लगी हुई मिलेगी। डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी और 22 वॉश प्रोग्राम्स आपको इस वॉशर ड्रायर के अंदर देखने को मिलेंगे और स्टेनलेस स्टील ड्रम जो कि एक्चुअली में डायमंड ड्रम सैमसंग कहता है वैसा आपको इसमें देखने को मिलेगा। इस वॉशिंग मशीन के अंदर जो ड्रम है उसके अंदर डायमंड डिजाइन दिया गया है जो कि फ्रिक्शन पैदा करता है लॉन्ड्री में और उससे डर्ट निकलती है बहुत ज्यादा एंड इट इज अ वंडरफुल थिंग टू हैव इन एनी वॉशिंग मशीन ड्रम। इस वॉशर ड्रायर के अंदर आपको एआई कंट्रोल और इको बबल टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी और उसके साथ आपको मिलेगा स्पीड स्प्रे। इन तीनों फीचर्स को मैंने एक साथ इसलिए बताया क्योंकि कहीं ना कहीं ये बहुत ज्यादा कनेक्टेड है ड्यूरिंग द वॉशिंग प्रोसेस और आप जब डिटर्जेंट डालते हैं इस वॉशर ड्रायर के अंदर तो वो जाता है ड्रम के अंदर मौजूद छोटे छोटे होल्स में, वहां पे पानी के साथ मिक्स होता है और फोम बन के बाहर निकलता है एंड दैट इज कॉल्ड इको बबल टेक्नोलॉजी। आप जब इस वॉशर ड्रायर को यूज करेंगे और ऐप के साथ इंटीग्रेट करेंगे तो जो जो वॉश प्रोग्राम्स आप यूज करेंगे उसके बेसिस पे एआई आपके वॉशिंग हैबिट्स को याद में रखते हुए अगली बार आपको वैसे ही प्रोग्राम्स रेकमेंड करेगी। अगेन अ वंडरफुल थिंग और इसमें जो बहुत ज्यादा अच्छा आपको स्प्रे मिलता है दैट स्पीड स्प्रे फीचर इज अमेजिंग क्योंकि वो बहुत तेज पानी की बौछार मारता है ड्रम के अंदर और उससे कपड़ों को बहुत अच्छी धुलाई मिलती है और लॉन्ड्री बहुत जल्दी से क्लीन होती है। ये तीनों फीचर्स बहुत कमाल के हैं इस वॉशर ड्रायर में। एड वॉश विद स्पेशल डोर ओपनिंग आपको एक और बेहतरीन फीचर देखने को मिलता है इस वॉशर ड्रायर के अंदर। आप जितने भी वॉशर ड्रायर देखेंगे उसमें आपको एक नॉर्मल डोर मिलेगा जिसे आप खोल के बंद कर सकते हैं, लेकिन इस वॉशर ड्रायर के अंदर आपको नॉर्मल डोर में ही एक छोटी सी ओपनिंग मिलती है। मान लीजिए अपने हाथ से कोई रगड़ के आपने कपड़े बाद में डालने हैं तो वो आप छोटे से डोर को खोल के वॉशिंग मशीन के अंदर डाल सकते हैं। इट्स अ वंडरफुल फीचर टू हैव। मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि वाईफाई ऐप एनेबल्ड ये वॉशिंग मशीन है, लेकिन जो नहीं बताया वो है कि हाइजीन स्टीम वॉश का फीचर भी आपको ऑब्वियसली इस वॉशर ड्रायर के अंदर देखने को मिलता है और इसके अंदर आपको एक फीचर मिलता है जिसे कहते हैं डिले एंड। ये एक अच्छा फीचर है उन लोगों के लिए जो बहुत ज्यादा बिजी रहते हैं और वॉशिंग प्रोग्राम के एंड को आप डिले कर सकते हैं थ्रू द हेल्प ऑफ द ऐप एंड इट्स अ वेरी गुड थिंग। और जो ऐप मैं बता रहा हूं वो है सैमसंग स्मार्ट थिंग्स ऐप जिसमें आपको सेल्फ डायग्नोसिस भी देखने को मिलेगी विच अ वेरी गुड थिंग। सैमसंग ने इस वॉशर ड्रायर के नॉइज लेवल्स को डिक्लेयर नहीं किया, लेकिन 81 लीटर्स ऑफ वाटर ये वॉशर ड्रायर यूज करेगा पर वॉश साइकिल और ये वॉशर ड्रायर वे करती है 68 kgs। सैमसंग आपको देता है 3 years कॉम्प्रिहेंसिव एंड 10 years वारंटी ऑन दी मोटर एंड मेरे हिसाब से ये अच्छा वारंटी पैकेज है। अगर आप इस वॉशर ड्रायर को खरीदना चाहते हैं तो आपको ये कॉस्ट करेगी 61,000 रुपीज के आसपास एंड यही बनता है इसका एक कॉन क्योंकि मेरे हिसाब से ये थोड़ी सी एक्सपेंसिव है। और दूसरा कॉन मेरे हिसाब से इस वॉशर ड्रायर का है कि ये पानी थोड़ा ज्यादा कंज्यूम करती है ऑफ 81 लीटर पर वॉश साइकिल विच इज स्लाइटली मोर देन नॉर्मल। हैविंग सेड दैट इसके अंदर प्रोज बहुत ज्यादा हैं और सबसे बड़ा प्रो मेरे हिसाब से है इको बबल टेक्नोलॉजी। ये वाकई बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है और इस वॉशर ड्रायर के अंदर बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम करती है। मैं कोशिश करूंगा आपको इस वॉशर ड्रायर का एक डेडिकेटेड वीडियो दिखाने का ऑन अ लेटर स्टेज, बट इट्स अ वेरी गुड वॉशर ड्रायर और वॉशिंग मशीन इन दिस कैटेगरी। इसके अंदर आपको जो बिल्ड क्वालिटी मिलती है दैट इज सॉलिड, इट्स अ फीचर रिच वॉशिंग मशीन एंड आई थिंक अगर आपका इतना बजट है अबाउट 61,000 रुपीज देन यू कैन गो फॉर इट। इसके लिंक्स दिए हैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इसे जरूर चेक करिए। बेस्ट वॉशर ड्रायर इन इंडिया 2022 की मेरी लिस्ट में नंबर 1 पे टॉप करती है बॉश की 9 kg वॉशिंग एंड 6 kg ड्राइंग वॉशर ड्रायर मशीन। इसके अंदर आपको 1400 आरपीएम की मोटर मिलेगी एंड बॉय ओ बॉय व्हाट अ मशीन इट इज। इस वॉशर ड्रायर के अंदर आपको वेरियो इन्वर्टर मोटर विद इको साइलेंस ड्राइव देखने को मिलेगी।
इस फैंसी नाम पे बिल्कुल भी मत जाएं, लेकिन ये इन्वर्टर मोटर है और बहुत शानदार तरीके से काम करती है। मैं खुद पर्सनली इसे यूज कर रहा हूं अपने घर में एंड इट इज अ ब्रिलियंट वंडरफुल वॉशिंग मशीन। इसमें आपको 15 वॉश प्रोग्राम्स देखने को मिलेंगे और स्टेनलेस स्टील ड्रम देखने को मिलेगा जिसे बॉश कहता है वेरियो ड्रम। आप इस डिजाइन को देखिए और इस डिजाइन को बेसिकली बॉश कह रहा है वेरियो ड्रम। ये लॉन्ड्री में फ्रिक्शन पैदा करेगा और धुलाई को बहुत ज्यादा अच्छा करेगा, डर्ट ज्यादा एफिशिएंटली निकाल के। इस वॉशर ड्रायर के अंदर आपको एक्टिव वाटर प्लस टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी और ये बॉश की बहुत ही शानदार और बेहतरीन टेक्नोलॉजी है जिसमें 256 लोड सेंसिंग लेवल्स लगे हैं ड्रम के अंदर, जो कि जज करेंगे कि कितनी लॉन्ड्री है, यानी कितना वेट है लॉन्ड्री का और उसे कितने पानी की जरूरत है उसे प्रॉपरली वॉश करने के लिए। एंड ये सब काम ऑटोमेटिकली होता है एआई के थ्रू एंड दैट इज द ब्रिलियंट पार्ट ऑफ दिस जर्मन ब्रांड वॉशिंग मशीन। इसमें आपको एंटी टैंगल फंक्शन भी देखने को मिलेगा जो कपड़ों को उलझने से बचाएगा। और आप इन साइड पैनल्स को देखें, ये हैं एंटी वाइब्रेशन साइड पैनल्स और ये वाकई सच बात है क्योंकि मैं अपने घर में खुद यूज कर चुका हूं इस वॉशिंग मशीन को और ये बिल्कुल भी वाइब्रेट नहीं करती एंड इट इज अ ब्रिलियंट वॉशिंग मशीन फॉर एवरीडे यूज। और ये वाइब्रेशन इसलिए नहीं करती क्योंकि इसमें 3 सस्पेंशंस यूज करे गए हैं जो कि बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम करते हैं। चाहे ड्रम में कितना भी लॉन्ड्री का वेट हो, ये मशीन बहुत ही बेहतरीन तरीके से इन सस्पेंशंस की मदद से उसे मैनेज करती है स्पिनिंग के टाइम पे भी एंड दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट इन एनी वॉशिंग मशीन। इसमें आपको वाटर प्रूफ टच कंट्रोल देखने को मिलता है ऑब्वियसली, लेकिन एक और जो बहुत अच्छा फीचर है वो है डिले स्टार्ट। आप वॉश प्रोग्राम को डिले स्टार्ट दे सकते हैं और इसके साथ साथ आपको इसमें रीलोड फंक्शन भी देखने को मिलेगा, बट दैट वर्क्स अप टू सर्टेन मिनट्स। 5-7 मिनट तक अगर आपने वॉशिंग साइकिल शुरू कर भी दी तो भी आप डोर खोल के उसमें कपड़े और या लॉन्ड्री और ऐड कर सकते हैं। फोम कंट्रोल का फीचर बहुत ही यूनिक है बॉश की इस वॉशर ड्रायर के अंदर। किसी भी वॉशिंग मशीन में अगर एक्स्ट्रा फोम हो जाए तो वो लॉन्ड्री की वॉश क्वालिटी पे बहुत बड़ा असर करती है और आपको कपड़ों पे वाइट स्टेन्स दिखेंगे वॉश के बाद एंड दैट इज नॉट अ गुड थिंग। इसीलिए ये वॉशिंग मशीन या वॉशर ड्रायर ऑटोमेटिकली फोम को रिमूव कर देता है विद द हेल्प ऑफ एआई एंड दैट माय फ्रेंड्स इज अ वंडरफुल फीचर टू हैव इन दिस वॉशर ड्रायर। ये वॉशर ड्रायर 45 डेसिबल्स के नॉइज लेवल्स देता है व्हाइल वॉशिंग एंड 71 डेसिबल्स व्हाइल स्पिनिंग। 75 लीटर्स ऑफ वाटर यूज करेगा पर वॉश साइकिल एंड इट वेज 71 kgs। बॉश आपको देता है 2 years की कॉम्प्रिहेंसिव एंड 12 years वारंटी ऑन द मोटर एंड दिस वारंटी पैकेज इज अमेजिंग। और आप अगर इस वॉशर ड्रायर को इस समय खरीदना चाहते हैं तो 56,000 रुपीज की आपको ये मशीन कॉस्ट करेगी, विच इज अ फैंटास्टिक प्राइस। बट लेट्स टॉक अबाउट प्रोज एंड कॉन्स। कॉन्स इसके वही हैं जो पिछले 3 साल से मैं बताता आ रहा हूं, लेकिन बॉश ने उस पर बिल्कुल भी इंप्रूव नहीं किया। इस वॉशर ड्रायर के अंदर आपको इनलेट पाइप और पावर कॉर्ड आज भी शॉर्ट देखने को मिलती है एंड ये पिछले साल के मॉडल्स की तरह ही है, इस पे कोई इंप्रूवमेंट नहीं हुई। लेकिन जिसमें इंप्रूवमेंट की जरूरत ही नहीं है, लेट अस टॉक अबाउट द प्रोज। ये वॉशर ड्रायर इज बिल्ट लाइक अ हेवी टैंक एंड ये आपको इतनी सॉलिड फीलिंग देगा, आप इसे एक बार रखने के बाद हिला नहीं पाएंगे। आपको कोई फालतू फीचर नहीं मिलता, सारे फीचर्स आपको बहुत ज्यादा यूजफुल मिलते हैं, ज्यादा अच्छे वॉशिंग प्रोग्राम्स हैं, वॉश क्वालिटी इज फैंटास्टिक। आई एम पर्सनली यूजिंग इट एंड आई ट्राई टू बाय द बेस्ट फॉर माई सेल्फ। इसीलिए आपको भी इस वॉशर ड्रायर को मैं नंबर 1 पे रख के रेकमेंड कर रहा हूं। गो एंड चेक इट आउट। 56,000 रुपीज इज द प्राइस ऑफ टुडे। इसके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेंगे और VM1 रेकमेंडेड वॉशिंग मशीन लिस्ट में भी, उन दोनों को जरूर चेक करिएगा। अगर आप इससे ज्यादा या कम कैपेसिटी के वॉशर ड्रायर्स या फिर फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन्स लेना चाहते हैं तो आप मेरा ये वाला वीडियो भी चेक कर सकते हैं और VM1 रेकमेंडेड वॉशिंग मशीन लिस्ट भी। उसके अंदर वो सारे मॉडल्स हैं जो मैं खुद पर्सनली चेक और टेस्ट करने के बाद रेकमेंड करता हूं और एक भी वो मॉडल नहीं होगा जिसे मैंने खुद पर्सनली चेक या टेस्ट नहीं किया। इसलिए आप यू कैन बी अश्योर्ड कि आप एक अच्छी वॉशिंग मशीन खरीद पाएंगे उस लिस्ट को डाउनलोड करने के बाद। और कैसा लगा आपको ये वीडियो बताइएगा जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में। और अगर आपका कोई सवाल है वॉशिंग मशीन से रिलेटेड जरूर लिखिएगा कमेंट सेक्शन में जो लाइक बटन के जस्ट नीचे है। और मैं आपको जल्दी ही मिलता हूं अपने दूसरे वीडियो में, बहुत ही जल्दी। थैंक यू वेरी मच।
टीवी, एसी, वॉशिंग मशीन, रेफ्रिजरेटर, साउंड बार, होम थिएटर, आप नाम लीजिए, मैंने हर चीज पे डिटेल्ड में ऐसा ही वीडियो बनाया है। चाहे आप गीजर लेना चाहें, चाहे आप रूम हीटर लेना चाहें, चाहे एयर कूलर या फिर एयर कंडीशनर, आपको सभी टाइप के वीडियोस मेरे चैनल पे देखने को मिलेंगे और उनमें हम हर प्रोडक्ट को खरीदते हैं और उसके बाद रिव्यू और कंपेयर करते हैं। आप इस चैनल की प्लेलिस्ट को चेक करें, आपको बहुत सारे वीडियोस आपके काम के देखने को मिलेंगे।